हेलो बच्चों, आज हम सीखने वाले हैं 20 कंस्ट्रक्शन आइटम्स के नेम। क्या आपने कभी बड़ी बड़ी मशीन्स देखी हैं जो बिल्डिंग और सड़क बनाती हैं? चलो बच्चों जल्दी से शुरू करते हैं। देखो बच्चों, ये है एक्सकावेटर। इसको हिंदी में खुदाई मशीन कहते हैं। ये ज़मीन खोदने के काम आती है। ये एक्सकावेटर है। ये ज़मीन खोदने के काम आता है। प्यारे बच्चों, ये है बलडोज़र। इसको हिंदी में बलडोज़र कहते हैं। ये मिट्टी और पत्थर हटाने के काम आता है। ये बुलडोज़र है। ये मिट्टी और पत्थर हटाता है। सुनो बच्चों, ये है डंप ट्रक। इसको हिंदी में डंप ट्रक कहते हैं। ये सामान एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है। ये डंप ट्रक है। ये सामान ले जाता है। अरे बच्चों, ये है क्रेन। इसको हिंदी में क्रेन कहते हैं। ये भारी चीजें उठाने के काम आता है। ये क्रेन है। ये भारी चीजें उठाती है। देखो बच्चों, ये है सीमेंट मिक्सर। इसको हिंदी में सीमेंट मिक्सर कहते हैं। ये सीमेंट मिलाने के काम आता है। ये सीमेंट मिक्सर है। ये सीमेंट मिलाता है। प्यारे बच्चों, ये है रोड रोलर। इसको हिंदी में रोड रोलर कहते हैं। ये सड़क को सीधा और स्मूथ बनाता है। ये रोड रोलर है। ये सड़क को सीधा करता है। सुनो बच्चों, ये है फोर्कलिफ्ट। इसको हिंदी में फोर्कलिफ्ट कहते हैं। ये भारी सामान उठाने के काम आता है। ये फोर्कलिफ्ट है। ये सामान उठाता है। अरे बच्चों, ये है बैक होल लोडर। इसको हिंदी में बैक होल लोडर कहते हैं। ये खुदाई और मिट्टी उठाने के काम आता है। ये बैकहो लोडर है। ये खुदाई करता है। देखो बच्चों, ये है जैक हैमर। इसको हिंदी में जैक हैमर कहते हैं। ये पत्थर और कंक्रीट तोड़ने के काम आता है। ये जैक हैमर है। ये पत्थर तोड़ता है। प्यारे बच्चों, ये है पावर ड्रिल। इसको हिंदी में पावर ड्रिल कहते हैं। ये सुराख बनाने के काम आती है। ये पावर ड्रिल है। ये सुराख बनाता है। सुनो बच्चों, ये है व्हील लोडर। इसको हिंदी में व्हील लोडर कहते हैं। ये मिट्टी और रेत उठाने के काम आता है। ये व्हील लोडर है। ये मिट्टी उठाता है। अरे बच्चों, ये है टावर क्रेन। इसको हिंदी में टावर क्रेन कहते हैं। ये ऊंची बिल्डिंग बनाने में मदद करती है। ये टावर क्रेन है। ये ऊंची बिल्डिंग बनाने में मदद करती है। देखो बच्चों, ये है कंक्रीट पंप ट्रक। इसको हिंदी में कंक्रीट पंप ट्रक कहते हैं। ये सीमेंट पहुंचाने के काम आता है। ये कंक्रीट पंप ट्रक है। ये सीमेंट पहुंचाता है। प्यारे बच्चों, ये है असफाल्ट पेवर। इसको हिंदी में डामर बिछाने वाली मशीन कहते हैं। ये सड़क बनाने के काम आती है। ये एसफॉल्ट पेवर है। ये सड़क बनाता है। सुनो बच्चों, ये है ब्रिक कटर मशीन। इसको हिंदी में ईंट काटने वाली मशीन कहते हैं। ये ईंट काटने के काम आती है। ये ब्रिक कटर मशीन है। यह अर्थ काटने के काम आती है। अरे बच्चों, ये है वेल्डिंग मशीन। इसको हिंदी में वेल्डिंग मशीन कहते हैं। ये लोहा जोड़ने के काम आती है। ये वेल्डिंग मशीन है। ये लोहा जोड़ने के काम आती है। देखो बच्चों, ये है पेंट स्प्रे मशीन। इसको हिंदी में पेंट स्प्रे मशीन कहते हैं। ये रंग करने के काम आती है। ये पेंट स्प्रे मशीन है। ये रंग करने के काम आती है। प्यारे बच्चों, ये है ट्रेंचर मशीन। इसको हिंदी में ट्रेंचर मशीन कहते हैं। ये ज़मीन में लाइन खोदने के काम आती है। ये ट्रेंचर मशीन है। ये ज़मीन में लाइन बनाती है। सुनो बच्चों, ये है कंक्रीट कटर। इसको हिंदी में कंक्रीट कटर कहते हैं। ये सख्त चीज़ें काटने के काम आता है।
ये कंक्रीट कटर है। ये सख्त चीज़ें काटने के काम आता है। अरे बच्चों, ये है सेफ्टी हेलमेट। इसको हिंदी में सुरक्षा हेलमेट कहते हैं। ये हमारे सर को सुरक्षित रखने के काम आता है। ये सेफ्टी हेलमेट है। ये हमें सुरक्षित रखता है। प्यारे बच्चों, आज आपने 20 कंस्ट्रक्शन आइटम्स के नाम सीखे। आपको कौन सी मशीन सबसे ज़्यादा पसंद आई, कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत